Hello children, welcome back to my channel Phonetic Sounds and English Foundation course. This is Neelam Dhanwani. In today's video we will learn letter N. आज के वीडियो में हम लेटर N पढ़ेंगे और मैं पेरेंट्स को बताना चाहती हूँ कि अल्फ़ाबेट कंप्लीट करने के बाद मैं 2 लेटर वर्ड्स बच्चों को रीड करना सिखाऊंगी और उसके बाद में 3 लेटर वर्ड्स रीड करना सिखाऊंगी और उसके बाद ब्लेंड्स पढ़ना सिखाऊंगी जिससे कि बच्चे अपनी बुक को रीड कर सकें। यह लेटर एन है और एन का साउंड होता है आप भी मेरे साथ बोल के देखें। एन सेज एन सेज आइए इससे स्टार्ट होने वाले वर्ड्स देखते हैं। एन इज़ फॉर नेस्ट, नेस्ट। एन इज़ फॉर नेस्ट, nest. N is for net, net. N is for net, net. N is for nurse, nurse. N is for nurse, nurse. N is for nose, nose. N is for nose, nose. N is for nine, nine. N is for nine, nine. N is for necklace, necklace. N is for necklace, necklace. यह N है और N का साउंड होता है नेस्ट, नेट, नर्स, नोज, नाइन, नेकलेस। चलिए अब हम देखते हैं कि इसको लिखा कैसे जाता है। सबसे पहले हम एक स्टैंडिंग लाइन खींचते हैं ऊपर की 3 लाइन में, फिर ऊपर से नीचे की 3rd लाइन तक एक स्लांटिंग लाइन खींचते हैं और उसके बाद वापस से एक स्टैंडिंग लाइन को खींचते हैं। तो ये क्या बन गया है? N, कैपिटल N। एक बार फिर से देखते हैं। सबसे पहले एक स्टैंडिंग लाइन बनाते हैं ऊपर की 3 लाइन में, फिर एक स्लांटिंग लाइन खींचते हैं और फिर वापस से एक स्टैंडिंग लाइन बनाते हैं। ये क्या बन गया? N। एक बार और देख लीजिए। सबसे पहले एक स्टैंडिंग लाइन खींचते हैं, फिर एक स्लांटिंग लाइन और ये स्टैंडिंग लाइन। इतना ध्यान रहे कि ये जो कैपिटल N है, कैपिटल M है, ये ऊपर की 3 लाइन में आता है।